दोस्तों, क्या आप इंडियन रेलवे का ट्रेन वंदे भारत 2.0 के संदर्भ में जानकारी रखते हैं? हम आपको बता देते हैं, इस ट्रेन का पिकअप बुलेट ट्रेन से भी 3 सेकंड हाई है। ट्रेन स्टेशन छोड़ने में महज 52 सेकंड्स के अंदर 0 to 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड गेन कर लेती है। इसका मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर है, मतलब 99 मील पर आवर। इस ट्रेन को बनाने में तकरीबन 130 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट हुआ है। ये ट्रेन 80% स्वदेशी है। इस ट्रेन में 5 साइड्स में प्लेटफॉर्म कैमरे लगे हुए हैं। इसी के साथ साथ ऑटोमेटिक फायर सेंसर, सीसीटीवी कैमरे, वाईफाई, इंटरनेट और जीपीएस सिस्टम भी रखा गया है।